नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रंजन। आप देख रहे हैं दिगंत टूरिज्म यूट्यूब चैनल। आप सभी व्यूअर्स को चैनल की तरफ से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इंडियन रेलवे IRCTC के कुछ नए अपडेट्स के बारे में है। जी दोस्तों, बहुत ही इम्पोर्टेंट अपडेट्स के बारे में आज बताऊंगा। जैसे कि आप क्रेडिट पे कैसे रेलवे टिकट बुक करा सकते हो, घर बैठे बैठे कैसे कैश ऑन डिलीवरी पे आप टिकट ले सकते हो, उसी के बारे में आप डिटेल्स में बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों उन व्यूअर्स को बता दूं जिन्होंने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि हमारी चैनल पे आने वाला हर वीडियो का अपडेट आपको मिलते रहे। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि दोस्तों ये देख रहे हैं, ये IRCTC का वेबसाइट है। यहाँ पर मैं लॉग इन हूँ। तो यहाँ पर पहले मैं सोर्स एंड डेस्टिनेशन चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद मैं जर्नी डेट आपको सिलेक्ट करता हूँ। इसके बाद सबमिट पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही दोस्तों सबमिट पे क्लिक किया, यहाँ पे बहुत सारा ट्रेन का ऑप्शन अब मेरे पास आ गया। मैं यहाँ से क्लिक करता हूँ। देखिए दोस्तों, अभी मैं बुक नाउ पे क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों बुक नाउ पे क्लिक किया, यहाँ पे पैसेंजर डिटेल्स आपको देना पड़ेगा। तो मैं पैसेंजर डिटेल्स दे रहा हूँ। इसके बाद आपका एज, उसके बाद आपका जेंडर एंड आपका बार्थ प्रेफरेंस। दोस्तों इसके बाद आपका नीचे आपका कैप्चा डालना पड़ेगा। मैं कैप्चा डाल रहा हूँ। इसके बाद दोस्तों मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। जैसे दोस्तों मैंने नेक्स्ट पे क्लिक किया दोस्तों, यहाँ पे पेमेंट ऑप्शन में मैं आ गया हूँ। ये दोस्तों मेन पेज है, इसके बारे में आज आपसे बात करूँगा। आप जो रेलवे के IRCTC का जो नए अपडेट्स हैं, पे ऑन डिलीवरी और कैश ऑन डिलीवरी बोल सकते हैं, इसी के बारे में दोस्तों आज बात करते हैं। दोस्तों यहाँ पे देख रहे सबसे नीचे जो ऑप्शन है, मैं थोड़ा आपको जूम करके दिखाने के लिए कोशिश कर रहा हूँ। पे ऑन डिलीवरी, देखिए दोस्तों यहाँ पे ऑन डिलीवरी पहला जो आप देख रहे हैं यहाँ पे अपडेट, और दूसरा है दोस्तों ई-पे लेटर। मैं अब पहले इसके बारे में दोस्तों बता दूं। पे ऑन डिलीवरी, इसको हम कैश ऑन डिलीवरी बोल सकते हैं। इसमें दोस्तों आप इसमें थोड़ा टर्म्स एंड कंडीशन है। अगर ये आपको इसमें टिकट बुक करने के लिए कम से कम आपको जाने डेट से 5 दिन पहले आपको टिकट बुक कराना पड़ेगा। तो आपको 5 दिन का अंदर घर पे आपको कैश ऑन डिलीवरी पे टिकट मिल जाएगा। मिलने के बाद आपको पेमेंट करना है। दोस्तों इसमें आपका जो टिकट अमाउंट होता है, इसके साथ अगर टिकट अमाउंट आपका 5,000 से कम हो तो 90 रुपीज़ प्लस अलग से सर्विस टैक्स लगेगा। अगर आपका टिकट अमाउंट 5,000 से ज़्यादा हो तो दोस्तों इसमें 120 रुपया प्लस अलग से आपका सर्विस टैक्स लगेगा। तो दोस्तों ये हो गया आपका पे ऑन डिलीवरी और कैश ऑन डिलीवरी, जो भी आप बोल सकते हैं। तो इसके बाद दोस्तों आता है ई-पे लेटर। दोस्तों इसमें आपको 14 डेज़ का आपको क्रेडिट मिलता है। इसमें अगर आप टिकट बुकिंग करने के बाद आपको 14 दिन का अंदर आपको पेमेंट करना है। तो पेमेंट आपका जो पेमेंट होगा टिकट अमाउंट के साथ आपका 3.5% इसके साथ अलग से आपको सर्विस टैक्स लगेगा। दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ, यहाँ पे दोस्तों अगर आप 14 दिन का अंदर पेमेंट नहीं करते हो तो दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा पेनल्टी लग सकता है। तो दोस्तों ये चीज़ थोड़ा ध्यान में रखिएगा। अगर ई-पे लेटर आगे तो मन में ये सवाल आता है, ई-पे लेटर से हम टिकट कैसे बुक कर सकते हैं। दोस्तों देखिए यहाँ पे मैं ई-पे लेटर में क्लिक किया हूँ। तो देखिए इसमें जब मैं एक पेमेंट पे क्लिक करता हूँ दोस्तों, एक ई-पे लेटर का एक फोल्डर आ जाता है। इसमें आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है, वो मोबाइल नंबर आपको डालना पड़ेगा। जैसे ये मोबाइल डालेंगे कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, आपका मोबाइल रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक OTP आ जाएगा। तो इसमें OTP डालने के बाद इसे आप कंटिन्यू करेंगे तो आपका टिकट बुक हो जाएगा। तो बहुत सारा व्यूअर्स के मन में ये सवाल आता है, तो पेमेंट कैसे होगा। दोस्तों जब आप ई-पे लेटर के साथ जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर और रजिस्टर्ड ईमेल आईडी दिया है, तो वहाँ पे एक लिंक आ जाएगा ई-पे लेटर के तरफ से। तो वही लिंक आपके लिंक पे क्लिक करके आपका डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और आपका नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ और फिर से बता दूं, अगर आप 14 दिन के अंदर अंदर पेमेंट नहीं करते हैं तो दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा पेनल्टी लग सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। टूरिज्म रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए दोस्तों, वीडियो का नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स कीजिए, मेल कीजिए। आज के लिए बस दोस्तों इतना ही। अगले वीडियो में ज़रूर मुलाकात होगा नया जानकारी के साथ।